हेलो दोस्तों, एच के इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज मेरे सामने 4.1 का होम थिएटर आया है। ये असेंबल करा हुआ है, तो ये कोई कंपनी वगैरह का नहीं है, मतलब बनाया हुआ है। तो देख सकते हो इसमें बेस भी काफ़ी बड़ा लगा रखा है। इसमें 6 इंच से ऊपर ही है। तो इसमें समस्या है दोस्तों, इसमें 2 ही स्पीकर चल रहे हैं और वो भी चटर चटर कर रहे हैं, मतलब चटर चटर साउंड आ रहा है। तो इसमें देख सकते हैं 4.1 लिखा हुआ है इस पर मल्टीमीडिया। तो ये काफ़ी बड़ा है। मैं आपको एक बार देखिए नाप के दिखा दूँ, और ये काफ़ी हाइट में भी बहुत बड़ा है। तो इसको हमें दोस्तों रिपेयर करना है। सबसे पहले तो मैं आपको एक बार चला के दिखा देता हूँ इसको। मैं इसको ऑन करता हूँ तो ये ऑक्स मोड पर आ चुका। ये इसका वॉल्यूम का है। देखिए मंदी उस पर भी चिड़चिड़ कर रहा है। तो मैं एक बार गाना प्ले करके देखता हूँ दोस्तों। तो गाना प्ले हो चुका। देख कितना बेकार साउंड आ रहा है, इसमें 2 में ही आ रहा है। देख सकते हो इनमें कोई साउंड नहीं है, ना ही इस वाले में कोई साउंड है। तो इसमें भी कोई साउंड नहीं है, इस वाले में आ रहा है। तो मैं एक बार देखिए इसको 1 बाय 1 चेक करके दिखा दूँ। पहले मैं अपना स्पीकर यहाँ पे चेक करूँगा, मैं कस्टमर के स्पीकर पे विश्वास नहीं करूँगा। तो मैं इसके स्पीकर यहाँ पे सभी निकाल देता हूँ जितने भी लगे हुए हैं इसके। तो मैंने इसके स्पीकर तो जैसे तो निकाल दिए हैं। अब मैं अपना स्पीकर चेक करूँगा जो मेरा यहाँ पे लगा हुआ है, क्योंकि इसे मैं अब सभी होम थिएटर पे चेक करता हूँ। तो मैं थोड़ी सी पहले आवाज़ बढ़ा लेता हूँ यहाँ पे हल्की सी। बेस तो दोस्तों इसमें सही आ रही है, देख सकते हैं बेस तो काफ़ी अच्छा बज रहा है इसका। तो एक बार ये चेक करेंगे कौन से में चल रहा है कौन से में नहीं। तो पहले तो हम फर्स्ट वाले में चेक करेंगे। इसमें आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, पर आवाज़ सफ़ा नहीं है। तो एक बार देख सकते हो ये आवाज़ सफ़ा नहीं आ रही है इसकी। इसमें चेक करेंगे, पूरा लग चुका है, कोई साउंड नहीं है। इसमें पूरा लग चुका है, कोई साउंड नहीं है। तो हम इसको दोस्तों ओपन करके देखेंगे इसमें समस्या क्या है। तो यहाँ पे हम दोनों लीड हटा लेते हैं इसकी, जो हमने आरसी लीड लगाई हुई है यहाँ पे, और इसको काउंटर पे मैं रखता हूँ यहाँ पे। तो दोस्तों मैंने काउंटर पे रख दिया है यहाँ पे, और अब हम इसको यहाँ पे इसके पेज खोलेंगे। पेज आपको सबसे लास्ट वाले ये वाले खोलने हैं, ये वगैरह नहीं खोलने, क्योंकि ये बोर्ड वगैरह के होते हैं बीच में। ये साइड वाले होते हैं, ये होते हैं इसके। तो हम इसको कैमरे को सेट कर देते हैं, मैं आपको फिर दिखाता हूँ दोस्तों। इसका 1 बाय 1 हम इसके सभी पेज यहाँ के खोल लेते हैं, फिर मैं आपको फिर दिखाता हूँ इसके। तो दोस्तों अगर मेरे चैनल पर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, साथ में बेल आइकन को भी दबा लेना, क्योंकि हर एक वीडियो रोज़ मिलती है इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड कुछ ना कुछ नया सीखने के लिए। हर एक चीज़ नई नई आती है इलेक्ट्रॉनिक्स के होम थिएटर, बड़े बड़े ऊपर छोटे होम थिएटर। तो आप भी काम सीखना चाहते हैं तो साथ में बेल आइकन को भी दबा लेना, और साथ में सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो जिसने कर रखा है बहुत अच्छी बात है। तो मैं रोज़ एक वीडियो डालता हूँ, पंखे मोटर हर सभी तरह की चीज़ें। तो दोस्तों हमने खोल लिया है यहाँ पे, मतलब इसके पेज खोल लिए हैं। तो अब हमें इसका ये पैनल बैक कवर जो है उतारने की बारी आई है। हल्का सा यहाँ पे आप पेच कस देंगे और इस तरह से कर देंगे आप। तो ये खुल चुका है। तो कैमरा एक बार बिल्कुल पास लेकर आता हूँ मैं इसके, जहाँ पे इसमें सिस्टम है आपको दिखाता हूँ ज़रा एक बार। तो दोस्तों ये है इसमें इसका अंदर का स्ट्रक्चर। तो हम इसे खोलेंगे। यहाँ पे कोई वायर है जो कि हमें खुलने नहीं दे रही है। वो देख सकते हैं यहाँ पे बेस की जो वायर जिक लगी हुई है वो इसे अभी खुलने नहीं दे रही, मतलब यहाँ पे ग्लू लगा हुआ है। तो हम इस जिक को बाहर निकालेंगे यहाँ से। तो इस जिक को पहले निकाल देते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे बेस की तो जिक निकाल दिया पर लेकिन उसका एक तार लूज हो रहा था, वो टूट चुका है। करना क्या है, हमें इस बोर्ड को बाहर निकालना है यहाँ पे। मतलब कि देखिए यहाँ पे एक तो देखिए दोस्तों कुछ यहाँ पे अलग आईसी यूज़ की हुई है इसमें। दो तो इसमें 20-30 आईसी लगी है, दूसरी इसमें टीडीए वाली है। कौन सी हो मैं मुझे नहीं पता, देखूंगा मैं अभी इसमें। तो यहाँ पे एक ये जितनी भी जिक लगी हुई है पहले इसको खोल लेना है हमें। तो ये वाली जिक लगी हुई है, इसको जो दोस्तों अगर देखिए आप जिक में प्रॉब्लम खा जाते हैं कि जिक में सर हमने निकाल दो दी, हमें नहीं लगानी आ रही। हमें तो देखिए पता होता है मिस्त्री हम तो कि कौन सी जिक कहाँ से हटी है। तो आपको उनका एक बार फ़ोटो ले लेना है। फ़ोटो खींच के आप इस तरह से आप कर सकते हो। तो इस तरह से आप जिक लगा सकते हो दोबारा, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे हम इसकी सभी जिक हटा लेंगे ये 1 बाय 1। कैमरे को एक बार सेट करता हूँ। तो इसकी हमें यहाँ सभी जिक निकाल ले ली होंगी। थोड़ा वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड किया मैंने,
और ये जिक आपको हटा लेनी होगी ग्लू हटा के साथ में कोई वैसा पकड़ के चिमटी ले लें आप, कोई कटर इस तरह से ले लें जिक को जो कटे ना और आसानी से निकल जाए, क्योंकि अगर तार पकड़ के खींचोगे तो तार टूट जाएगा जिक में से। तो ऐसा नहीं करना, सिर्फ जिक को पकड़ना है, तार को नहीं, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो निकाल लेते हैं इसको। तो कम्प्लीटली दोस्तों ये हमने बोर्ड यहाँ पे निकाल लिया है ये। तो मैं इसके आपको आईसी का नंबर वगैरह भी आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे कौन सी आईसी यूज़ की हुई है इसमें। तो इसमें मैं आईसी देख पा रहा हूँ दोस्तों, इसमें लिखा हुआ है TDA 7265। तो ये आईसी लगाई गई है, इसके देखते हैं किस चीज़ के लिए लगाई गई है। तो यहाँ पे हमारे देख सकते हैं यहाँ पे बेस की जिक लगी हुई थी और यहाँ पे इसे ब्रिज मोड में चला के लगाया गया है। तो यानी कि ये वाली हमारी बेस के लिए आईसी है और ये हमारी सैटेलाइट के लिए आईसी लगी हैं दो। ये दो एक इस आईसी के लिए 2030, दो इस वाली आईसी के लिए, दो सैटेलाइट स्पीकर। तो इसे अगर हम आईसी को देखते हैं तो दोस्तों एक बार गौर से देखिए, यहाँ पर आपको नज़र आ रही होगी आईसी फटी हुई है, मतलब ये हमारी आईसी फट चुकी है। तो इसका तो सीधा सा जाहिर होता है दोस्तों ये ख़राब है, क्योंकि ये फट चुकी है तो कोई वर्क नहीं करेगी। ये देख सकते हो यहाँ पे कितना गैप बना हुआ है, तो देख सकते हो ये बिल्कुल अलग ही हो रही है। देख सकते हो कितनी अच्छे से मतलब फट चुकी है ये। तो ये 4.1 का होम थिएटर है, इसको हम अब रिपेयर करेंगे। तो ये आईसी फट चुकी है और दूसरी आईसी पे हमारा गंदा साउंड आ रहा है इस तरह से। और अगर हम यहाँ पे कैपेसिटर देखें तो यहाँ पे हमें बाहर ही नज़र आ रहे हैं, तो हम इसको यहीं पे चेक कर लेंगे वोल्टेज दोनों पे। तो 13.90 के आसपास वोल्टेज मिल रही है। सेकंड पे चेक करते हैं, देखिए सेकंड पे भी इतनी सी है, बराबर ही मतलब अप्रोक्स में ही है, लगभग इतनी है पूरी है, ठीक है। तो इसलिए हमारे यहाँ वोल्टेज यहाँ तक ठीक है। उसके बाद में आपको आईसी तक वोल्टेज चेक करने हैं, वो मैंने बता रखे है तरीका चेक करने का, तो आप वो वीडियो देख सकते हो, अन्यथा कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे रखा और यहाँ पे चेक करते हैं। तो यहाँ पे हमें माइनस में भी और प्लस में भी वोल्टेज हमें मिल रही है। तो यहाँ पे वोल्टेज हमें मिल रही है, दोनों आईसी पे वोल्टेज प्रॉपर मिल रही है। तो अब हम इसे हीट सिंक को यहाँ से बोर्ड को खोल लेना होगा। तो इसके दोनों पेज जो लगे हुए हैं दोस्तों हमें खोल लेने होंगे आसानी से, बहुत आराम से करना है, जल्दबाजी नहीं। और फिर इसको दोनों आईसी को हम इसको निकालेंगे, क्योंकि एक तो दोस्तों एक तो फट चुकी है, एक में चिड़े साउंड आ रहा है। तो ये समस्या जो है ना ये आईसी की होती है। तो इन दोनों आईसी को आप बाहर निकाल लेंगे सोल्डिंग आयरन के द्वारा, फिर इनको हम न्यू लगाते हैं। तो इसमें इसको बाहर निकल चुका है बिल्कुल बोर्ड, तो इनको खोल लेंगे हम यहाँ पे बाहर से। यहाँ पे हम खोल लेना होगा। तो दोस्तों इन आयरन से हमें दोनों आईसी को उतार लेना होगा, आराम से उतारना है, प्रिंट वगैरह नहीं फाड़ना है। या तो आप सोल्डिंग पंप का यूज़ कर सकते हो अगर आप एक्सपर्ट नहीं हो। अगर आप एक्सपर्ट हो आयरन चलाने हो तो नॉर्मली आप यूज़ कर सकते हो आयरन से ही। तो दोस्तों फर्स्ट आईसी की सोल्डिंग हट चुकी है देखिए, और मैं अब यहाँ पे दूसरी वाली आईसी की सोल्डिंग हटा लेता हूँ। वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड किया जिससे कि आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट ना हो। तो दूसरी आईसी भी हमें उतार लेनी होगी। दूसरी आईसी थोड़ी दोस्तों पकड़ने में समस्या है क्योंकि वो ज़्यादा गर्म हो रही है, तो इसको भी निकाल लेंगे। दोस्तों याद रहे यहाँ पे आप जो आईसी डालो वो वही नंबर डालो ना जो इसमें से निकाली है, और अच्छी ओरिजिनल क्वालिटी की डाल सकते हो, बट यहाँ पे अदरवाइज़ कोई नंबर ना डालें। तो इसको हम निकाल लेते हैं दोस्तों, दोनों निकल चुकी है ये आईसी हमारी अब। तो देख सकते हो दोस्तों प्रिंट एकदम सफ़ा और कोई प्रिंट भी नहीं फटा है, बहुत अच्छे से हमने निकाल दी है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे हम नई आईसी डालेंगे। तो दोस्तों हम इसमें नई आईसी लगाने वाले हैं, ये हमारी 2030 आईसी। तो एक बार नंबर आप देख सकते हो, इसमें नज़र आ रहा होगा आपको, तो नज़र आ रहा होगा देखिए BTD2030A। तो इन्हें हम लगाएंगे दोस्तों याद रहे जब आप ये आईसी न्यू लगाओ तो थोड़ा हीट कंपाउंडर भी पीछे लगा लेना है आपको। इनका जो बैक वाला एरिया होता है ये वाला, इस पर आपको हीट कंपाउंडर लगा लेना है। इससे क्या होगा, हीट सिंक इस पर बहुत अच्छे से चिपका रहेगा एक तो ये, और एक हीट इसकी जो प्रॉपर हीट सिंक पे जाएगी। तो सिर्फ इस एरिया पे लगा लेना है, हमने जैसे लगाया इस तरह से। तो इसको अब हम इस तरह से लगा लेना है, लगा दिया हमने इस पर। देखिए दोस्तों
तो ये अगर आपके मन में है कि हीट कन्वर्टर कहाँ मिलता है, तो दोस्तों ये आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे मिल जाता है कहीं भी, 10 रुपये का आता है इतना बड़ा। तो कुछ देखने में इस तरह से रहता है ये, हीट सिंक कंपाउंड सेलो चैम, ये कुछ इस तरह का लिखा हुआ है। चलो ठीक है, जो भी है दोस्तों। अब इसका इन आइसों को हम वहाँ पे लगाएंगे जहाँ पे थी ये। दोस्तों आपको एक नोट पॉइंट याद करना है यहाँ पे मेन चीज़। देखिए, जब इसमें आप आईसी लगाओ, आईसी को सोल्डिंग करने से पहले आपको क्या करना है, इसमें पेच कस लेने हैं। उससे क्या होगा, अगर आपने पहले सोल्डिंग कर ली तो पहले पिन इधर उधर होके वो सेट नहीं बैठने की। तो पहले आप आईसी लगा के इस पर पेच कस लेने हैं आपको टाइट, सोल्डिंग बाद में करनी है। ये चीज़ आपको खास ध्यान रखना है, ठीक है। पेच कस के कैड़े हैं यार, ये चीज़ आपको खास ध्यान रखनी है। पेच टाइट कसने हैं और सोल्डिंग बाद में करनी है, पहले आईसी को कस देना है। तो कुछ इस तरह से ही आपको भी काम करना है। तो मैं यहाँ पे स्किन की सोल्डिंग कर देता हूँ। जो बड़ी बड़े हैं थोड़ी थोड़ी लेग, उनको काट लेता हूँ। मैंने वीडियो थोड़ी सी फास्ट फॉरवर्ड किया है क्योंकि काम वही होगा जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। ये चीज़ आपको कर लेनी है, ये मैं आपको बताता हूँ तो थोड़ा ध्यान में रखा करो ये बातें, क्योंकि आईसी पे सबसे पहले आपको कसना ही ज़रूरी होता है, पहले सोल्डिंग ज़रूर नहीं होती। ये उस वाली पे होता है जिस पर आप पेच लगाते हो, वैसी आईसी पे नहीं हो। आईसी पे तो कोई दिक्कत नहीं, कर दो। तो इसको सफ़ा कर लेंगे और अब देखते हैं। तो दोस्तों बोर्ड तो सफ़ा हो गया है। ये वाले आप प्रिंट देख सकते हो, यहाँ पे इस जिक पे जा रहे हैं। तो जिक लगा लेते हैं हम, ये वाली, ये दोनों आईसी की आउटपुट जा रही है। और हम बोर्ड को एक बार ऑन कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे चटकनी इसकी ऑन कर ली है पहले ही, तो फिर चेक करेंगे। तो हम इसे यहाँ लगाएंगे, हमने लगा दी दोस्तों यहाँ पे। अगर हम अब इसको चेक करेंगे, पिन नंबर फर्स्ट पे हमें इस तरह से लगा के देखना है। ये इस पे नहीं आई, दूसरी है ये, दूसरे चैनल की। देखिए इस तरह से हमें साउंड नज़र आ रहा है, तो ये ठीक है। इस तरह से ठीक आ रहा है। इस आईसी पे नहीं आ रहा अभी, क्योंकि इसका चैनल दूसरा है। तो हम दूसरी साइड पे बदल के देखते हैं। नीचे वाली 2 1 हैं और ऊपर वाली 2 1 हैं। दोस्तों ये वाली इसका है, तो देख सकते हो ये अब हमारा साउंड प्रॉपर इस पर आ चुका है। तो दोस्तों हमने यहाँ पे अब कंप्लीट इसको ठीक कर दिया है। अब इसको हम ऐसे ही पैक करेंगे जैसे था। तो इसके पेच लगा लेता हूँ मैं दोस्तों हम इसकी अब जिक लगा लेते हैं जितने भी हमने हटाई थी। उसके लिए मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगा आपका, तो मैं यहाँ पे इसको लगा लेता हूँ। तो दोस्तों इसमें जो हमारी जिक निकाली गई है वो थोड़ी अजीब तरीके से निकाली गई है। मैं आपको एक बार बता दूं ज़रा, इसमें देख लिए, ये हमारी इनपुट की है, लेकिन ये बेस की होनी चाहिए थी, बेस वाले वॉल्यूम की, क्योंकि कलर कोड के मुताबिक लगाना चाहिए। अगर कोई काम कर रहे हो तो ढंग से करो, ठीक है। ये तो चलो ठीक है, हमारी स्पीकर की जिक होगी। और ये जो हम देख पा रहे हैं, ये आप चलो अंदाजा लगाओ किस चीज़ की होगी। ये 2 पिन जो दे रखी हैं, ये 3 पिन में जो 2 ही दे रखी हैं, ये 7805 के लिए है, मतलब 5 वोल्टेज देने के लिए। और ये जो देख रहे हैं ये वॉल्यूम की है। चलो ये तो ठीक कर रखी है उन्होंने, 2 से 3 जिक उन्होंने बहुत गलत लगा रखी हैं, तो ये कंपनी का गलत बात है। हम तो ठीक कर लेंगे, पर कंपनी वाला जो हमारे मतलब हमारे सब्सक्राइबर में थोड़े दिक्कत में आ सकती है उन लोग, ठीक है। तो हम इसकी जिक, तो इसकी हम दोस्तों ये सभी जिक लगा लेते हैं। ये हमारी इनपुट की थी जो देंगे, और ये हमारी जो भी वॉल्यूम की थी, और जो हमारी 2 पिन की है वो हमारी 5 वोल्ट के लिए है। मतलब जो जो आपने जिक हटाई है जहाँ से, वो वहीं लगानी है। आपने फ़ोटो खींच रखा है तो अच्छी बात है, नहीं फ़ोटो खींच रखा तो आप ट्रैक कर सकते हो कौन सी जिक कहाँ लगनी है। तो हमने कंप्लीट ये सभी जिक लगा दी हैं और इसको पीछे से की तरफ से बैठ देते हैं। करेंगे ऑन किया दोस्तों, हमने ऑन कर दिया है। देखिए एक बार मैं पैनल में आपको दिखा दूँ, लाइट आ चुकी है। देखिए आपको एक बार नज़र आ रहा होगा, देखिए यहाँ पे मैं एक बार देखिए नज़र आ रहा होगा। तो ये ऑन हो चुका है। इसके बाद हमें इसमें दोस्तों, मैं कैमरे पे हाथ रखा था अभी, तो मैं इसको एक बार इसमें जो मैंने सॉकेट हटाया था, ये मतलब जो हमारा इनपुट है वो देख के इसको, यहाँ पे मुझे लग रहा है बेस तो आ रही है। अब हमें स्पीकर की बारी है चेक करने की। देखिए चल रहा है, ये भी चल रहा है, ये वाला भी चल रहा है, ये भी चल रहा है। तो हमारे सभी चल रहे हैं यहाँ पे। तो मैं एक बार गाना दूसरा बजा के फिर मैं आपको दिखा दूँ। थोड़ा सा मैं यहाँ पे देखिए, और साउंड भी बहुत क्लियर आ रहा है अब इसका, आवाज़ बढ़ा रहा हूँ। ये मैंने सीरीज बोर्ड में लगा रखा है, बेस भी अच्छी आ रही है।
मैंने इसका साउंड ऑफ किया, मतलब बंद कर दिया आगे से, तो अब ये बहुत अच्छे से बज। तो जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, लाइक करना।